हे गाइस, सो वेलकम बैक टू माय चैनल। और हम कहाँ आ चुके हैं गाइस, पता नहीं ये लोग मुझे, ये देखो कांटे कांटे। अभी मेरे को एक गाना याद आ रहा है, वो गाना मुझे आता नहीं है पूरा। नहीं वो नहीं, अरे ऐसा कुछ है ना, मैंने दोरों में पढ़ना ही वाला कोई गाना है ना, अपना मारवाड़ी सॉन्ग। वो तो पता नहीं, लेकिन दोरों का मेरे को नहीं पता था। और ये क्या है, ये क्या बना हुआ है? ये घर बना हुआ है। वाह गाइस, ये देखो, ये घर नहीं, जैसे कोई किला है, बहुत ही सुंदर। और ये लोग जा रहे इतने दूर और मैं चल रही हूँ उनके पीछे पीछे। गाइस हम जा कहाँ रहे हैं आपको बता देती हूँ। हम जा रहे हैं, मतलब कि मेरे ससुराल में एक दोहरा है जिसमें से आवाज आती है बाजने की, वो दोहरे पे जा रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इनको भी रास्ता, आप भूल गए हो ना रास्ता। हाँ, ये गीता जी की हंसी बता रही है कि ये भूल चुके हैं। गीता जी सीरियसली भूल गए हो तो रिटर्न घर को चलते हैं। गाइस मेरे को बहुत डर लग रहा है अभी, क्योंकि इधर कुछ भी नहीं है। देखो ये क्या है यहाँ पे। गाइस मैं जा रही हूँ उधर से, ये मेरे कपड़े। तो गाइस आप अगर गांव में शादी कर रहे हो तो जरा सोच समझ के करो, बाकी चीजें एक तरफ है, ये चीजें एक तरफ है। ओह गॉड, एडवेंचर लग रहा है मुझे, ऐसे लग रहा है जैसे कोई एडवेंचर करने के लिए जा रहे हैं हम। और ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है ये वाला। यहाँ पड़े कांटे कांटे, और मैं इन लोगों में फंस चुकी हूँ आज। इन लोगों ने मुझे बहुत, लागो रहे थे कहीं चले चले। तो गाइस इस धोरा धरती के अंदर से निकलते हुए हम एडवेंचर की तरफ बढ़ रहे हैं। ये मेरे हाथ में मेरी हील्स, और ये मैं मुझे लेके आने वाले लोग। इधर कांटे हैं ना, तो गाइस चप्पल पहनने पड़ेंगे। ओ इधर भेड़, गाइस ये देखो, इधर भेड़ आती है चढ़ने के लिए। ओके जाके आपको दोहरा दिखाऊंगी, कौन से वाले दोहरे के लिए हम लोग आए हैं। अरे कुछ नहीं। गाइस ये बोल रहे हैं यहाँ पे क्या है। तो गाइस ये हमारे गांव का सुप्रसिद्ध दोहरा है। हमारे बड़े बुजुर्गों का कहना है कि इसके अंदर शिव जी का मंदिर है, उस मंदिर के अंदर बहुत सारा गहना राज छुपा हुआ है, इसलिए हम आज वो गहने का पता करने के लिए आए हैं, क्योंकि हमारे को अब गहनों की बहुत सख्त जरूरत है। तो गाइस हम लोग यहाँ लेने आए गहने। अब ये पलक निकालेगी खोद के गहना, ये हम लोग इनको छोड़ने आए थे पलक को यहाँ पे, जब गहना निकलेगा तो हम वापस लेने आएंगे। तो हम लेने आ जाएंगे, गाड़ी लेके आएंगे। नीचे गए ना अभी, उसके बाद वापस कैसे आओगे वो सोच के जाना। और गाइस ये यहाँ का व्यू, वो देखो, ये गांव के क्या बोलते हैं, गांव में रहने वाले रहवासी निवासी। ये देखो सीरियसली वो ही सारी है। पॉलीथीन नहीं, रेत लेके जाते साथ, उससे क्या होता, घर पे जाके बजाते बच जाती। हाँ, लेकिन इसके साथ एक भी दाना अपने वो कर दिया ना, नहीं बजेगी। तो गाइस यहाँ पे क्या बोलते हैं इसको, ये क्या होती है पता नहीं क्या होता, अभी नाम नहीं आ रहा मुझे। रेत, रेत नहीं,
याद करके बताऊंगी गाइस। बट यहाँ पे जगह बहुत अच्छी है। ये देखो, 2 किलोमीटर है तो 2 किलोमीटर तो जब ये बाड़मेर होते तो बोलते हम गांव नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे, और जब यहाँ के आते तो यही के हो जाते हैं ये लोग। ऐसे लगता है कि ये लोग यही रहते थे। क्यों कर रहे हो ये? कहाँ ढूंढेंगे फिर अपन इसको? ये मत कर यार। गाइस ये देखो पहाड़। पलक मेरा आईफोन के अंदर सूट लेना। अगर इसमें से आवाज आए तो आप मान लेना। जोर से करो। यहाँ पे करो, थोड़ी थोड़ी सी आ रही है। यहाँ पे करो, इस जगह पे जोर से जोर से। अगेन अगेन। तो गाइस ये वाला धोरा जो है इसमें बहुत आवाज आ रही है। बजाना वापस कितना एक बार यहाँ वाला। ये देखो, ये एक मेरे साथ में आए हैं मेरे छोटे वाले ननंद, ये सब कुछ मिलने की तलाश में ही आए हैं। क्या मिलेगा इनको पता नहीं है। गाइस मेरी हालत आप देख सकते हो। गाइस मेरी भी दे सकते हो। पूरा शरीर मिट्टी मिट्टी हो चुका है। तो गाइस ये धोरा हमने देख लिया है, कितना बच रहा है कितना नहीं। अब हम जा रहे हैं वापस। क्या कर रहे हैं? यहाँ से